પટેલ દુર્ઘટના એવું છે કે બેન ભાજપના કાર્યકર્તા હતા ઇવન પોઝિટિવ પણ આ જે હાદસો બન્યો એ આત્મહત્યા નથી એ હત્યા એવું અમને રહ્યું છે હત્યા થઈ છે કારણ કે એ સમયે એમના ફેમિલી મેમ્બરમાંથી કોઈ એમના છોકરા ખાલી ઘરે હતા એમનો હસબન્ડ ખેતર હતો અને રૂમમાં ફક્ત ચિરાગભાઈ હતા અને કોઈ આકાશભાઈ કરીને એટલું એમને खबर છે એમનું કેવું છે कि પોતે એ કે ફાટો નાખ્યો તો ઉઠાયા પણ ચિરાકભાઈ તમે એવી કહી જે આસમાન જે કરી અમારે કેવું એમ કે જો ફાટો લાયકો ભરત માં નીતિ નિયમ પ્રમાણે પહેલા આપ પોલીસ ને બોલાવવાની તો પોલીસ ને કેમ ના બોલાવી ચિરાકભાઈ ચિરાકભાઈ કોર્પોરેટર છે સચિન હેજા સલિપીતા બેન છે કેટલા પરિવારમાં કોણ પરિવારમાં પરિવારમાં ના છે, એમના સસરા છે, માંગ છે? આપણે માંગ એક જ છે કે ન્યાય મળવો જોઈએ, સાચું અહીંયા આવું જોઈએ આમાં. જેને એનો પરિવારનો તો કોઈને જાણ કોણ? હસબન્ડ છે. पुलिस ने जान करी ना या सिविल बल आई बात है डॉक्टर आई बात क्यों ना जान कर डॉक्टर एक यार डेट जाहिर करी थी जला कि नहीं करा डॉक्टर जाहिर कर रहा है ना अच्छी तो, तो मैं पुलिस ने फोन कर रहा हूँ मैं क्यों नहीं हैंगिंग क्यों नहीं था यार अभी दुपट्टा ठीक हैंगिंग का तो अभी फैमिली मैटर से तो मैं

सुसाइड क्रायमा कैसे सुसाइड जैसा लग रहा है और अभी पीएम के लिए बॉडी को पोस्टमार्टम रूम में भिजवाया गया है डॉक्टर साहब जो हैं वो अभी पोस्टमार्टम कर रहे हैं तो पोस्टमार्टम के बाद में उसका जो प्राइमरी कोज ऑफ डेथ है वो सामने आएगा और जिनकी डेथ हुई है उनके हस्बैंड से मेरी बात हुई है उनको अभी एज ऑफ नाउ इस तरह का कोई एलिगेशन नहीं है आ, मुझे नहीं पता इस तरह की खबर किसके द्वारा दी गई है लेकिन परिवारजनों से मैंने बात की है उन्हें न्यायतंत्र पे पुलिस पे पूरा भरोसा है कि पोस्टमार्टम के बाद में जो भी रिपोर्ट आएगी उसके बाद में जो भी इन्वेस्टिगेशन होगा उसके हिसाब से कार्यवाही होनी चाहिए और उसके हिसाब से कार्यवाही होगी और अभी पी चालू है पी की रिपोर्ट आने के बाद में और जो भी वहाँ लोग आसपास थे हाजिर थे गांव के सीसीटीवी फुटेज भी हम लोग चेक करेंगे ये सारा कुछ होने के बाद जो भी तथ्य सामने आएंगे वो आपको शेयर कर दीजिए सर उसमें ऐसा है कि पुलिस को जान नहीं की थी और सीधा और डेड बॉडी को यहाँ लेके आया तो वो भी एक बहुत बड़ी बात हो नहीं ये बहुत कॉमन है बहुत सारे केसेस में ऐसा होता है कि परिजन या आसपास के जो लोग हैं दोस्त लोग हैं रिश्तेदार हैं वो बहुत बार ऐसा होता है कि डेड बॉडी को यहाँ ले आते हैं और बाद में यहाँ से पुलिस को इन्फॉर्म किया जाता है ऐसा बहुत कॉमन है ऐसा नहीं है कि एक पर्टिकुलर केस में ऐसा हुआ है आ, लेकिन पीएम आने के बाद में जो भी आगे की जांच रहेगी वो कंटिन्यू चलो रही